दोस्तों वैसे तो छींक सभी को आती है, लेकिन फिर भी कई लोग छींक को जबरदस्ती रोकने की कोशिश करते हैं। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि छींक को रोकना हमारी सेहत के लिए कितना हानिकारक हो सकता है। दरअसल दोस्तों नाक में डस्ट जाने की वजह से या फिर इन्फेक्शन होने की वजह से हमें छींकें आती हैं। जब भी कोई छींक को रोकने की कोशिश करता है तो उसका दबाव हमारे गले की नस और कान के पर्दे भी फाड़ सकता है और इसका असर हमारे दिमाग पर भी पड़ता है और कुछ रेयर केसेस में छींक को रोकने की वजह से दिल का दौरा भी आ सकता है। इसीलिए छींक को कभी नहीं रोकना चाहिए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब